प्रकरण था सर? दिनांक 18/10/2025 को जनपद सोनभद्र में कफ सिरप के 2 कंटेनर्स बरामद हुए थे, जिसमें लगभग 1,20,000 कफ सिरप की बॉटल्स बरामद हुई थी। इसी विवेचना में आगे जांच की गई तो जनपद गाज़ियाबाद और रांची में भी कुछ कफ सिरप की बॉटल्स बरामद हुई थी। इस जांच को जब आगे बढ़ाया जा रहा था उसमें यह स्पष्ट हुआ है कि शैली ट्रेडर्स नाम की कंपनी जो रांची झारखंड में रजिस्टर्ड है, उसके जो ओनर हैं भोला प्रसाद जायसवाल, उनके फर्म से कई सारे नकली फर्म्स को नकली बिलिंग पर ये कफ सिरप की खेप भेजी गई थी, जिसमें जनपद भदोही, चंदौली, वाराणसी व सोनभद्र में अकेले लगभग 25 करोड़ के फर्जी लेन देन का खुलासा हुआ था। इसी जांच के क्रम में सोनभद्र में भी 2 फर्जी फर्म पाई गई थी, जिसके खिलाफ ड्रग इंस्पेक्टर द्वारा थाना रॉबर्टगंज पर मुकदमा अपराध संख्या 1191 रजिस्टर किया था। ये जब रजिस्टर हुआ, इसमें वांटेड थे भोला जायसवाल, जिनको हमें टिप मिली थी कि ये कलकत्ता एयरपोर्ट से भारत के बाहर फ्लाई करने जा रहे हैं। हमने जैसे ही ये पता चला, हमने कलकत्ता पुलिस की मदद लेते हुए इनको कलकत्ता एयरपोर्ट पे डिटेन किया और हमारी सोनभद्र पुलिस की एक टीम इस समय कलकत्ता में है, जो इनको ट्रांजिट रिमांड पे ले करके जनपद सोनभद्र रवाना होगी। एबीपी गंगा, खबर आपकी, जुबान आपकी।